आयज़ कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बरतबई न रही, शोला मकाली न रही, रह गई रस्म अज़ां, रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया, तलकीन ग़िज़ाली न रही, मस्जिदें मरसिया खां हैं तो नमाजी न रहे, यानी वो साहिब औसाफ हिजाजी न रहे। शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान नाबूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माएं यहूद।